ladies and gentlemen, today I am feeling proudly that we are celebrate our first annual day gone by Srimati Kamala Bai Pune Education Foundation, that is Smiley Lotus Playground, Peshawar. And for this occasion, our Honorable Sri Raju Bhav Suryavanshi Ji, President of RPI Peshawar, and our Managing Director of Smiley Lotus Play Group, Honorable Sri Manoj Ji Panchakam, have taken out time from their busy schedule to be with us this joyful evening. We feel very happy and greatly honored by your presence, and also dear parents of the kids of Smiley Play Group. We have all gathered here for the annual day celebrate, which is held to be celebrated the talent and skills of our children and reward them for the same. In this calendar year, especially we have celebrated the birthday of the kids in the school along with Raksha Bandhan and Deepavali festival, etc., etc., and specially taken efforts to focus on education as well as given the lesson of the Vedas mantra on every Saturday. On this occasion, I want to explain three important things regarding annual day. The annual day helps the teacher to evaluate the student and not how much marks they will be obtained, but also how they will be act with each other and another activities. Second thing, the annual day is also allow a kids to improve their communication and public speaking skills. Third, by performing on the annual day, parents should watch students grow more confidence on his or her future life. Here specially I want to announce that in the coming academic year 2023 and 2024, we will try to improve the learning, because this is the first year of Smiley Lotus Play Group. The learning standard related to education of the kids comparative to other play group of Peshawar. Thank you very much for listening my few words. Especially again, I am thankful to all present here, honorable guests and parents of the kids. Thank you very much. Warm good evening to all honorable chief guest Suryavanshi sir, managing director of Smiley Lotus, Manoj sir, principal of Smiley Lotus Sri Bhone sir. I congratulate to all Smiley Lotus School for this annual day. This is the first annual day, and it is for me first annual day celebration as a parent. I am very happy with this school and the organization. Organizer Mr. Bhone sir has organized this program very nicely. And the performance of the kids was very fantastic. This is beyond my imagination. Before coming to this event, I was not imagining this much. But it is very great and grand success due to Bhone sir. He has very hard work since starting of this school. I think this school was started in June 2022, right? From that he bring this much. This is a lot to me, and I congratulate to all for being the part of this program. Thank you very much. मुझे लगता है यहाँ पर सब मम्मी आ गई, और कोई बचा है? चलिए, बहुत इजी गेम है, ध्यान से सुनिए आप लोग. आप सबको गिनती आती है, काउंटिंग आता है? 20 तक गिनती आती है, हिंदी में, इंग्लिश में, सिर्फ 20 तक, हिंदी और इंग्लिश में. आपको गिनती बोलनी है, ठीक है? चलिए,
साथ ऑल द बेस्ट कहिए सब मम्मियों को। हाँ देखिए सब मम्मियां हैं, आप सबको गिनती बोलनी है सिर्फ, लेकिन हाँ नहीं नहीं गिनती बोलनी है। मैं जहां से भी स्टार्ट करूंगी उसके बाद जिसका नंबर रहेगा पहले जो बोलेगा वो हिंदी में बोलेगा एक, उसके बाद जो दूसरा रहेगा वो इंग्लिश में बोलेगा टू, तीसरा नंबर वाला जो रहेगा वो बोलेगा तीन, चौथा बोलेगा फोर, पांचवा बोलेगा पांच, छठवा बोलेगा सिक्स। मतलब एक हिंदी एक इंग्लिश ऐसे कंटिन्यू आना चाहिए। एक ट्रायल ले ले। ओके चलिए ऑल द बेस्ट सभी को। मुझे लगता है सेंटर से स्टार्ट करना चाहिए, है ना? चलिए वन टू। मैंने बोला कि आपको एक हिंदी एक इंग्लिश, आपको बोला दो थ्री चार फाइव छः। ठीक है मुझे लगता है सभी लोग समझ गए, लेकिन अब आपके पास समय नहीं है, आपके पास समय नहीं है, फटाफट फटाफट आपको काउंटिंग करनी है। ओके लेट्स स्टार्ट। चलिए ऑल द बेस्ट वन टू। चलिए पहले पहले कंपटीशन के पहले जो पार्टिसिपेंट आउट हुए हैं एक बार जोरदार तालियां उनके लिए भी, कम से कम पार्टिसिपेट तो किया। ठीक है वन दो थ्री। इतना टाइम नहीं लगा रहा, एक बार जोरदार तालियां इनके लिए भी। टाइम नहीं लगाना है आपको, पास पास हो जाइए। वन दो थ्री चार फाइव सेवन। देखिए हम बच्चों को गिनती सिखाते हैं तो रंग कर भी रह जाते हैं, तुझे गिनती नहीं आती, और मम्मियों के हाल देखिए। इसीलिए बच्चों को स्कूल में भेजना जरूरी है ताकि वो अच्छे से गिनती सीख के आए। चलिए बहुत बहुत थैंक यू आपका। चलिए अब इधर से स्टार्ट करते हैं। वन दो थ्री चार पाँच। चलिए आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। अब ये हमारे भैया रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, जब बच्चे आपके बड़े होंगे ना मैं दिखाऊंगी उन सबको कि देखो मम्मी को जब आप छोटे थे गिनती तक नहीं आती थी। ठीक है चलिए फिर से स्टार्ट करते हैं। वन दो थ्री चार फाइव छः सेवन सात आठ। सात आठ हो गया, कोई बात नहीं। चलिए देखिए अब कितने पार्टिसिपेट हुए, ओनली छः। चलिए बोलिए जय श्री राम। एक टू थ्री चलिए आपका भी नीचे स्वागत है। अब कौन बचे हैं? चार पांच तो बचे हैं। यहाँ से स्टार्ट करते हैं, अब आपको टाइम नहीं लगाना है, बिल्कुल बिना सोचे। वन दो थ्री चार फाइव टू। मुझे पहली बार पता चला कि फाइव के बाद टू भी आता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी। चलिए अब फिर से एक दो, हाँ एक के बाद दो आता है लेकिन आप आउट हो गए। चलिए टफ कंपटीशन है, मुझे लगता है खुशियों की ये शाम है तो जश्न जरा डटकर होगा, और अब बारी इन लोगों की आई है तो इसका अंदाज जरा हटकर होगा। तो देखते हैं किस तरह अलग अंदाज से ये अपने कंपटीशन में टिकी रहती है। मैं पहले निवेदन करती हूँ तीनों मैडम के हस्बैंड से, कहाँ पर है कहाँ पर है? अच्छा एक इधर एक इधर, बस बढ़िया बॉडी गार्ड है, एक इधर एक इधर। चलिए आप ऑल द बेस्ट, मनी मन भगवान का नाम लीजिए क्योंकि जो विनर रहेगा उसके लिए बहुत सुंदर प्राइज है यहाँ पर। लेट्स स्टार्ट। वन दो थ्री चार फाइव छः सेवन आठ नौ टेन। देविका की मम्मी आउट हो चुकी है और उन्होंने खुद से अपने आप को
मार दिया, एक बार जोरदार ताली हो जाए इस ईमानदारी के लिए। ये होता है हेल्थी कॉम्पिटिशन, जहाँ पर जीत ही सब कुछ नहीं होती बल्कि हार के माध्यम से भी लोग अपने आप को, इसे ही कहते हैं कि ये वो शानदार हार है जिस पर जीत भी फिदा हो जाती है। एक बार जोरदार ताली हो जाए उनके लिए। चलिए अब टक्कर का मुकाबला, मुझे लगता है मुझे बीच में आ जाना चाहिए। ओके लेट्स स्टार्ट। 1 2 3 3 एक बार भैया जोर से बजाइए एक बार, आपको नाचते हुए नीचे जाना है। चलिए आज की हमारी विदर जो है मैडम आप आइए, आप आइए, आपका नाम बताइए। आकृति सिंह। आकृति सिंह मैम हमारी आज की विनर है, एक बार जोरदार तालियां हो जाए इनके लिए। चलिए आपका एक बहुत सुंदर पुरस्कार आपका इंतजार कर रहा है, लेकिन उसके लिए आपको भी इंतजार करना है। चलिए अब मम्मियों की बारी हो गई तो आप पापा को कैसे छोड़ सकते हैं, है ना। वेल ऑल द बेस्ट। और कॉम्पिटिशन बताने से पहले थोड़ा सा समझा देती हूँ क्या करना है। देखिए घर पे तो आप मुझे पता है सब काम करते हैं, है ना, आज भी सब काम करके ही आए हैं, बर्तन कपड़े, है ना। मैं ऑफ द माइक बोल रही हूँ, ये है ना, सबके सामने नहीं चाहती थी आपके पोल खोलना, इसलिए मुझे लगता है आप अपने सभी मेरी जो भाभियाँ हैं उनकी तैयार होने में मदद भी करते हैं, है ना, उनकी